हेलो गाइस, हम स्वागत करते हैं आपका चैनल ए टू जेड मेडिकल वाला। आप देख रहे हैं ये मेरे हाथ में टेकोपी सिरप लग रही है। इसके फ़ायदे बताऊंगा, इसके लाभ बताऊंगा, इसका उपयोग बताऊंगा, कब और कैसे लेनी है, कितनी एमएल लेनी है। मेरा आपसे एक ही अनुरोध है कि कोई भी मेडिकल से आप आइटम लें, उसकी एक्सपायरी और मैन्युफैक्चरिंग चेक करके। चलिए, तो टेकोपी मेरे हाथ में ये सिरप है। इसके सॉल्ट बताता हूँ। इसमें सॉल्ट है पैरासीटामोल और फिनालिफेरिन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेरामाइन्स और मेल्टेड ओरल सब्स्टिट्यूशन है। इसके फ़ायदा बताता हूँ। पैरासीटामोल बुखार में आती है और ये कॉमन कोल्ड होता है उसमें काम करता है फ़ायदा। और बहती नाक की खुजली में भी काम करता है। पानी जैसे आँखों में पानी आता है बच्चों की आँखों में, उसमें फ़ायदा कर हल्का सा फीवर हो उसमें भी फ़ायदा करता है। और एलर्जी के कारण छींकने के लक्षण होते हैं उसमें भी फ़ायदा करता है। और ये बताता हूँ मैं आपको, ये देख सकते हैं मेरे हाथ में अंदर से ऐसी निकलती है टेकोपी सिरप। और ये आपको लेनी है। अगर ज़्यादा खांसी हो रही है तो आधा लेना है 5 ml और हल्का सा गुनगुना पानी पीछे से पीना है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा।